हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए हरे मटर और पनीर की पोटली बनाने वाली हूँ, जिसे बनाना बहुत आसान है और एक बार आप बनाओगे तो बार बार बनाओगे। फिर प्याज बारीक कटी हुई, 100 ग्राम पनीर, एक छोटी चम्मच जीरा, 4-5 हरी मिर्च, नमक टेस्ट के अनुसार, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर और तलने के लिए तेल। हरे मटर और पनीर की पोटली बनाने के लिए हमें चाहिए 4 आलू उबले हुए, 250 ग्राम मैदा, 100 ग्राम मटर हल्की सी उबली हुई। अब हम सबसे पहले आटा गूंदेंगे और आटे में 1/4 कप तेल डाल लेंगे और नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हो। और इसमें आधा छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर मिक्स करेंगे और फिर पानी डालकर पूरी की तरह टाइट आटा गूंद लेंगे और आटा गूंद कर रख देंगे। सबसे पहले अब हमने आटा गूंद लिया है। अब इसे 2 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। तब तक हम अपनी स्टफिंग तैयार करेंगे। अब हम अपना पनीर मिक्स करेंगे आलू में। अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें काली मिर्च पाउडर आधा छोटी चम्मच, जीरा पाउडर 1 छोटी चम्मच, हरी मिर्च बारीक कुटी हुई और उबले हुए हरे मटर डालकर इन सब चीजों को एक साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमने कढ़ाई ले ली है मीडियम हीट पर, उसमें 1 छोटी चम्मच तेल डाल लिया है। अब उसमें हम जीरा डालेंगे। जीरे को भूनने के बाद हम उसमें अपनी कटी हुई प्याज डालेंगे और अगर आप प्याज नहीं खाना पसंद करते हो तो नहीं डालें। अब इसे चलाएंगे और गोल्डन ब्राउन कर लेंगे प्याज डालने के बाद। अब हम अपने आलू फोड़कर मैश कर लेंगे बारीक बारीक डाल देंगे भुने हुए प्याज में। अब हमने जो मिक्स किया है पनीर मटर आलू वगैरह, ये सब डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें जो तड़के की खुशबू है वो अच्छी से मिक्स हो जाए। अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम 1 चम्मच छोटी चम्मच नमक डालेंगे। अपने हिसाब से अपने टेस्ट के अनुसार आप नमक डाल सकते हो। हमारा आटा रेडी हो गया है। अब हमने उसकी गोले बना लिए हैं और पूरी की तरह बेलेंगे। अब हम पहले अब हमारी पूरी तैयार हो गई है। उसे हथेली पर रखो पूरी को और बीच में थोड़ी सी स्टफिंग रखो और फिर उसको गोल गोल करके घुमा दो, पोटली की शेप दे दो। अब हमारी कढ़ाई में तेल गरम हो गया है। तलने के लिए मीडियम हीट रखनी है हमको। ज्यादा तेज आंच पर ये बाहर से जल जाएंगी और अंदर से कच्ची रह जाएंगी, तो इसलिए हमें अब चलाते रहना है। जब ये अच्छी तरह ब्राउन हो जाए तब हम इनको निकाल लेंगे। बस। थैंक यू। सब्सक्राइब एंड लाइक प्लीज।